तो भारत सरकार ने इस गाड़ी को बैन करके इतनी बड़ी गलती की जिसका खामियाजा वो आज भी भुगत रहे हैं। और अगर भारत सरकार इसको बैन नहीं करती तो आप डॉज चैलेंजर नहीं, डॉज हेलगेट नहीं, आज जानते हैं हिंदुस्तान मोटर्स की कॉन्टेसा को। जी हाँ दोस्तों, ये है हिंदुस्तान की पहली अपनी मसल कार और ये अपने समय से इतनी ज्यादा आगे थी कि सरकार को इसे बैन करना पड़ा। सबसे पहले बात करें, इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते थे, एक डीजल एक पेट्रोल। आपको 160 किलोमीटर की टॉप स्पीड देखने को मिलती थी, 80 अराउंड का हॉर्स पावर देखने को मिलती थी, बहुत अच्छी। और दोस्तों जो रीजन था बैन करने का, सबसे पहले तो ये सेफ्टी स्टैंडर्ड्स मैच नहीं कर रही थी। उसके अलावा जो कंपटीशन में गाड़ी आ रही थी वो ज्यादा माइलेज दे रही थी, उस टाइम पे माइलेज ही सब कुछ होता था। तो ये गाड़ी जो इवेंचुअली है वो लोगों ने खरीदना पसंद नहीं किया। बट भाई ये गाड़ी जो अब इतनी टॉप नॉच लगती है भाई, ये और भाई जब मैंने इसको रियल लाइफ में देखा आई वाज शॉक। भाई एक इंडिया में ऐसी कार बन सकती है